हाउ टू फिक्स जूम प्रॉब्लम विद साउंड। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तेकीराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, यदि आप जो है जूम पर साउंड प्रॉब्लम फेस करें और दोस्तों आपको साउंड के रिगार्डिंग पर कुछ भी प्रॉब्लम्स आ रहा है, तो दोस्तों कैसे आप जो है इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसके रिगार्डिंग पर कंप्लीट सॉल्यूशन यहाँ पर बताने वाला हूँ। ठीक है, तो इसके बाद दोस्तों आपका जो भी प्रॉब्लम है वो यहीं पर फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर कर दीजिएगा। और दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं, तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ, साउंड के जो प्रॉब्लम आते हैं आपको यहाँ पर, इसके लिए आपको कुछ सेटिंग्स भी करना होगा। ठीक है, तो आइए दोस्तों यहाँ पर हम सेटिंग्स को देख लेते हैं। तो आप दोस्तों जूम पर जाइए। ठीक है, तो जूम पर जाने के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आपको हमेशा जो है ज्वाइन करते वक्त आपको यहाँ पर दोस्तों ये ऑप्शन जो है चेक करना है। ठीक है, डोंट कनेक्ट टू ऑडियो। तो यदि आप डोंट कनेक्ट टू ऑडियो करते हैं तो दोस्तों आपका साउंड नहीं जाएगा। ठीक है, तो आप दोस्तों यहाँ पर जो है इसको चेक कीजिए फिलहाल तो। और दोस्तों यहाँ पर आप म्यूट बटन को भी चेक कीजिए। ठीक है, यदि म्यूट बटन वगैरह लगाया हुआ है तो दोस्तों आपको साउंड प्रॉब्लम हो सकते हैं। और दोस्तों आपका जो यहाँ पर स्पीकर का ऑप्शन है, स्पीकर लगा लीजिए जूम पर। ठीक है, आप मीटिंग पर रहते वक्त तो स्पीकर से दोस्तों आप बात कर सकते हैं, सारे साथ आप एयरफोन लगा सकते हैं। ठीक है, तो आप दोस्तों ये सब कर सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों आपका साउंड प्रॉब्लम जो है यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। और दोस्तों यदि इससे आपका बात बन जाता है, प्रॉब्लम फिक्स हो जाते हैं, ठीक है, तो दोस्तों अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों यदि नहीं होते प्रॉब्लम फिक्स, तो आपको क्या करना है, आपको जाके प्ले स्टोर पर सर्च करना है जूम क्लाउड। ठीक है, सर्च करने के बाद दोस्तों एप्लीकेशन को एक बार अपडेट कीजिए। अपडेट करने के बाद दोस्तों आप जाइए अपने सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करके दोस्तों एप्स पर जाना है। ठीक है, तो एप्स पर जाइए। एप्स पर जाने के बाद दोस्तों मैनेज ऐप। ठीक है, मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजमेंट करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है। ठीक है, यहाँ नीचे आप जाइए जूम पर। तो यहाँ जाने के बाद दोस्तों आपको जो है फोर्स स्टॉप कर देना है। फोर्स स्टॉप करने के बाद दोस्तों आपको इसे जो है क्लियर ऑल डेटा कर देना होगा। तो क्लियर ऑल डेटा करने के बाद जो है दोस्तों ऐप परमिशन पर जाइए। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ये मेन ऑप्शन है। तो सभी परमिशंस को यहाँ पर इनेबल कीजिए। ठीक है, सबको इनेबल कीजिए स्टेप बाय स्टेप। और दोस्तों मेन ऑप्शन जो है ये माइक्रोफोन का। ठीक है, तो माइक्रोफोन दोस्तों यहाँ पर इनेबल कर दीजिए, वरना दोस्तों आपका जो वॉइस है किसी के पास नहीं जा पाएगा। ठीक है, तो आपको ये जो है परमिशंस को अलाउ करना होगा। उसके बाद दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट कर देना है। तो मोबाइल रिस्टार्ट करती दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो यहीं पर फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो साउंड का प्रॉब्लम दोस्तों काफ़ी लोगों का जो रहते हैं वो दोस्तों यही सॉल्यूशन के मदद से फिक्स कर लेते हैं। यदि आपका भी प्रॉब्लम फिक्स हो चुका है तो ठीक है, यदि नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप जो है जूम को एक बार अनइंस्टॉल करके रीइंस्टॉल कीजिए और दोस्तों चेक कीजिए, इससे भी आपका काम हो जाएगा। और दोस्तों आप यहाँ पर एक रिपोर्ट भी छोड़ दीजिए। ठीक है, तो आप दोस्तों जूम पर जाइए। उसके बाद दोस्तों सेटिंग पर टैप करके यहाँ पर क्लिक कीजिए अबाउट पर। अबाउट पर जाने के बाद दोस्तों आपको सिंपली टैप करना है रिपोर्ट प्रॉब्लम। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जाके सिंपली रिपोर्ट कर देना है अदर्स पे, या तो फिर आप साउंड का जो टॉपिक है उसको सेलेक्ट करके रिपोर्ट कर दीजिएगा, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो इन सभी सॉल्यूशन की मदद से दोस्तों आपका जो साउंड का प्रॉब्लम है वो यही फिक्स हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों चैनल को लाइक्स जरूर कीजिएगा। ठीक है, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आज के लिए दोस्तों बस इतने। थैंक्स फॉर वॉचिंग।